जिंदगी भर कामयाब होने का और जिंदगी भर कामयाब रहने का सूत्र सुनना चाहते हो तो बोलो हाँ। सबसे आसान रास्ता आगे बढ़ने का 5% 10% जो तुमको ठीक लगे, परसेंटेज तुम्हारे हाथ में है। भगवान को अपना पार्टनर बना लो। 5% और 10% परसेंटेज इन योर हैंड्स। मेक अ पार्टनरशिप विद हिम। वो अगर पार्टनर हो, पार्टनरशिप कैसे चलेगी सिर्फ कल्पना करो। जितना पैसा कमाओ उसका कुछ भाग ये आपके ऊपर डिसाइड करता है। और पार्टनरशिप हमेशा तब करो जब अमाउंट स्मॉल है। आप कहते हैं ना अभी तो कुछ है ही नहीं, अभी क्या फायदा? अभी करने का फायदा है क्योंकि अभी दिया जा सकता है। जब बड़ा होगा तो देने का मन नहीं करेगा। ऑलवेज डू अ पार्टनरशिप व्हेन द अमाउंट्स आर स्मॉल। आपने बोला 5% दूंगा, डन। 100 करोड़ आ जाएंगे तो 5% देना मुश्किल होगा। 100 रुपए होंगे तो 5 रुपए देना आसान। मेक अ